Protest meet silent protest meet against the triple talaq bill, which is currently in the Rajya Sabha. India is a secular democratic country. People of all faith have the right to religious freedom in this country. Muslims are the second largest citizenship bill 2017, which was passed by ulama, the legal experts, or even the women's rights groups or organizations. The bill is a totally defective bill. It is against the Constitution of India. It is against the Supreme Court judgment dated 22nd August 2017. It has focused more on criminalizing the talaq, making it a cognizable, non-bailable offense. As per the Supreme Court judgment, there is no need, there is no effect of instantaneous talaq. This bill makes it a punishable offense. Therefore, it is against the rights of women, it's against women's rights, it's against gender justice, it's against children's rights, and it's totally anti-social. The Honorable President of India, in his joint parliamentary address, stated that the Muslim women have been for ages captives to the political interest. This and other such statements by the Honorable President have hurt the sentiments of 20 crore Muslims of this country. Islam is the first religion in the world to give honor, dignity, right and respect to the Muslim women. All India Muslim Personal Law Board has submitted 5 crore signatures in favor of Muslim personal law to the Law Commission. Out of these 5 crore signatures, 2 crore 80 lakh signatures were of women. They have stated that they support the Muslim personal law and they do not want any changes in it. The more than 1 crore women across India have been protesting against this Muslim Women's Bill 2017. In most of the cities, in districts, there are rallies, protest demonstrations, silent protests to oppose this bill. Mumbai will be holding its first historic silent protest rally of Muslim women at Azad Maidan on 31st March 2017 at 2 p.m. on Saturday, 2018. The program will be addressed by women members of All India Muslim Personal Law Board as well as representatives from all sections of the Muslim society. The demands that we have in this protest rally is the government should take back the Muslim Women Bill 2017. Muslim women do not want any changes in the Muslim personal law. Muslim women oppose all moves by the government to bring in the Uniform Civil Code. More than 99% Muslim women support the Muslim personal law and they have full faith in the All India Muslim Personal Law Code. If you have any questions, you can ask. And I'm very good afternoon. I'm good present here. कान का किधर है? Careful. भारत एक secular जम्हूरी मुल्क है. हर मजहब के मानने वाले को यहाँ अपने मजहब पर अमल करने की पूरी आजादी मिली हुई है. मुसलमान भारत में दूसरी सबसे बड़ी अक्सरियत हैं. इस तनाजुर में और काबिले गौर बात यह है कि हुकूमत हिंद ने ये एक अलमिया है. इट्स वेरी सैड कि मजहबी क़ियादत, रिलीजियस लीडरशिप, उलमा, माहिरीन कानून या मुस्लिम ख़वातीन की किसी भी जमात और तंजीम से राबता किए बगैर, कोई कॉन्टैक्ट किए बगैर इस बिल का मुसवदा तैयार कर लिया गया. ये बिल मुकम्मल तौर पर खामियों से पुर है. इसमें कानूनी नुक्स है. दस्तूर हिंद और 22 अगस्त के अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के भी खिलाफ है. इस बिल में ज़्यादा जोर तलाक को नाकाबिल समाअत और ज़मानत बनाकर उसे बड़ा जुर्म करार देने पर है. अदालत उज़्मा के फैसले के मुताबिक फौरी तलाक नाफिजुल अमल नहीं है, यानी इंस्टेंटेनियस ट्रिपल तलाक अब सेट असाइड हो चुकी है, उसका कोई असर ही नहीं होता. लेकिन ये बिल उसे काबिले सजा जुर्म करार देता है. इस वजह से ये बिल मुकम्मल तौर पर औरतों और बच्चों के हुकूक के खिलाफ भी है और समाज मुखालिफ भी है. इज्जत मां सदर जम्हूरिया
ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए ये कहा था कि मुस्लिम खवातीन सदियों से सियासी मफाद की जंजीरों से जकड़ी हुई हैं। इस बयान में मुल्क के 20 करोड़ मुसलमानों के जज्बात को पूरी तरह मजरूह किया है, बहुत ठेस पहुंचाई है। जबकि ये एक तारीखी सच्चाई है कि इस्लाम ही वो पहला मजहब है जिसने हम औरतों को इज्जत, अजमत और हुकूक दिए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुस्लिम पर्सनल लॉ की हिमायत में 5 करोड़ दस्तखत लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को भेजे, जिसमें 2 करोड़ 80 लाख औरतों के दस्तखत थे। अब तक 1 करोड़ से ज्यादा मुस्लिम खवातीन पूरे मुल्क में इस बिल के खिलाफ बड़े शहरों और छोटे कस्बों के अंदर अपनी एहतजाज भरी आवाज बुलंद कर चुकी हैं। इसी सिलसिले में खवातीन इस्लाम की एक अजीमुशान और तारीख साज खामोश एहतजाजी रैली मुंबई के आज़ाद मैदान में कल 31 मार्च को 2 से 4 बजे के दरमियान होने जा रही है। उस रैली से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की खवातीन मेंबरान यानी विमेन मेंबर्स और मुस्लिम समाज के हर मकतबे फिक्र और हर मसलक की नुमाइंदा खवातीन खिताब करेंगी। It was a contradictory or a fractured judgment. In one part, there was an interference in the Muslim personal law that the judges had set aside the triple talaq. So that means it was not even counted as one. It was not considered three, it was not considered one. That was an interference in the personal law. But we have exercised restraint. We didn't come out in rallies or protests. For in 120 days after this, the government brings in a bill, a totally defective bill, which is going to cause more harm to women. All these days, there was this victim kind of a thing discussed that the poor woman, where she should go. Now, like the husband is sent to jail, how is it going to help the woman? So that is our argument. Our argument is the reason why we are opposing this bill is and it is anti-woman. It will not help the woman. See, the desertion rate, abandonment rate is the least in the Muslim community. The men either keep the women in marriage or they divorce. But it's not that they have left them abandoned. So that is the reason why we are opposing the bill. And there is a widow remarriage and a divorcee remarriage system in the Muslim society. The ideology and concept of marriage in Islam is different from other religions. Other religions may have it like a janam janam ka bandhan, but for us it's a contract. And we can enter into the contract and any party can dissolve the contract. The only thing is if there are some compensation for that invalidating the contract, that has to be given. And we have the Muslim Women Protection of Rights on Divorce Act 1986. Because of which if a Muslim woman is divorced, she gets compensation. So the thing is, our country has the Domestic Violence Act, which is 2005. So a woman not consider any other forms of divorce. When they started the argument, they said, we will restrict our discussion only to the talaq in one sitting, not the talaq-e-bain, not the other kinds of talaq. There is one kind of talaq which the woman initiates, which is called khula. I mean the same talaq. Freedom. You can have a, you know, free to marriage under the Special Marriages Act. You are free to have a living relationship. We do not understand why there is so much of obsession with the Muslims and the Muslim person. Yes, opposing the bill. Yahan jantantra, loktantra hai, hamare mulk mein democracy hai. Numbers maane jate hai, numbers ke maane hote hai. तो जब मीडिया में 2-4 औरतों को मिठाई खिलाते हुए बताया गया तो अब लाखों करोड़ों औरतें इस वक्त इस बिल की मुखालिफत में निकली हैं। आप मीडिया हजरात से गुजारिश है कि ये जो 99% से ज्यादा औरतें इसको अपोज कर रही हैं, इसको कवर करें और हमारा मुतालिबा ये है ये बिल वापस ले लिया जाए। और मैंने ये सुना कि शोहर बीवी को तलाक तलाक कह रहा था, 1-3 वो कौन डिसाइड करेगा, वो तो मजिस्ट्रेट के पास जब केस जाएगा, जब हियरिंग को आएगा, लेकिन अरेस्ट फॉरन जो होगा ये बहुत ही खतरनाक चीज है घर के लिए, बच्चों के लिए। मैं समझी नहीं क्या फॉर्म के लिए बनाया गया है,
लेकिन हमारे यहाँ शरीयत के जो बारीकियां है वो नहीं जानने वालों ने ये बना दिया। हमारे यहाँ तलाक में कई किस्म है और सारी चीजें इसमें शामिल कर दी गई। तलाक को रोकने के लिए कानून बनाया गया, इसका नाम रखा गया मैरिज का बिल, तो ये खुद एक साजिश हमको लगती है। दूसरी चीज, उसका जो सेक्शन है वो कहता है तलाक और एनी अदर फॉर्म ऑफ डिवोर्स, तो वो जो दूसरी चीज है और की जरूरत ही नहीं थी वहां पे। और कन्वे जो किया जाता है थ्रू पोस्ट थ्रू ईमेल, तो कन्वे करने पर भी बैन लगा दिया गया। तो इससे औरत को परेशानी होगी कि शौहर डिसाइड कर लेगा कि he has to divorce, but he will never convey. Why he will convey? He doesn't want to land up in jail. वो अपने ही चाहेगा कि वो जेल में जाए। तो तलाक तो कोई नहीं देगा, तलाक ना दे और हक भी ना अदा करे, तो ये abandonment और desertion ये बहुत बड़ा इशू जो मुस्लिम कम्युनिटी में नहीं था। छोड़ी हुई औरतें और बगैर तलाक के नफा कोई उनका नहीं दे रहा है, खर्च पानी कोई नहीं चला रहा है, ऐसी औरतों की तादाद बढ़ जाएगी। आपको हमारे समाज में जैसे यतीम खाना मिलेगा, लेकिन तलाक शुदा औरतों का कोई विधवा आश्रम टाइप आपको मुस्लिम कम्युनिटी में, पुअरेस्ट कम्युनिटी हमारी, 70% कम्युनिटी हमारी बिलो पॉवर्टी लाइन है और डेली वेजेस पे है, तब भी हमारी कम्युनिटी में एक सिस्टम है। सिस्टम ये है कि इनको 2-4 साल के बाद समझा के दूसरी शादी कर देते हैं उस बेचारी औरत की जिसका भी तलाक हुआ हो। लेकिन अब ये औरतों को ये समझाया जाए कि तू कोर्ट को जाए और लड़ाई लड़ना है तुमको इसका, तो ऑलरेडी हमारी जुडिशरी बर्डन है और किसके पास इतना पैसा है कि वो वकील को पैसे दे सके। तो ये घरेलू मामला जैसे डाउरी एक्ट में कोर्ट में और पुलिस स्टेशन में लाए गए, तो ये मसाइल और बढ़ गए। एक गरीब कम्युनिटी जिसके पास तालीम मसला है, गरीबी मसला है, बेरोजगारी मसला है, अब ये एक घरेलू मसला, एक फसाद घरों में पैदा करना, ये हमारे लिए बहुत नुकसान है। सिग्नेचर्स जो जमा किए थे 5 करोड़ सिग्नेचर्स, लॉ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, लॉ कमीशन, वुमेन्स कमीशन, 5 जगह हमने सबमिट किए। उसमें 2,80,00,000 जो दस्तखतें थी वो औरतों की थी। लेकिन हमारा मानना ये है कि ये जो जमहूरी मुल्क है, वी हैव अ डेमोक्रेसी, जो हमारे राइट्स हैं उसको एक्सरसाइज करें। पहले भी हमने कोशिश की, पहले भी हमारी बहनों ने बड़ी तादाद में आकर अपना एक राइट एक्सरसाइज किया, अभी भी हम कोशिश कर रहे हैं, हम निराश नहीं हुए। शर लिया गया ताकि ऐसी औरतें जो एक अनसक्सेसफुल शादी में फंसी हुई हैं, उनको निकलने का एक एग्जिट मैकेनिज्म। तो हम औरतों का मसला तलाक नहीं, तालीम हमारा मसला है और हमारी सुरक्षा हमारा मसला है, ये असल मुद्दे हैं। इस पे सारे धर्म के लोगों को मिलके कोशिश करना चाहिए और असल जो काम की जरूरत है समाज सुधार का काम, ये ज्यादा करना चाहिए, कानून से छेड़छाड़ नहीं होना। वोट किए उन्होंने, वो जो डिसाइड करेंगे हमारा कलेक्टिव डिसीजन रहेगा और उस पे हम लोग अमल करेंगे आगे, व्हाटएवर विल बी द नेक्स्ट स्टेप। कोई भी हिस्सा औरतों के लिए फेवर में नहीं है, बल्कि पूरी तरीके से उनको परेशानियों में डालने वाला बिल। लेकिन इस बिल को पार्लियामेंट की गैलरी में बिठाया गया, बताया गया हो, या फिर मिठाई खिलाते हुए टीवी में बताया गया हो, इट इज अ टोटल फॉल्स प्रोपेगेंडा। अक्रॉस इंडिया हम जहाँ प्रोग्राम्स कर रहे हैं, वी आर गेटिंग अ ह्यूज रिस्पांस एंड एवरीबॉडी सेज, वो कौन औरतें हैं जिनको बुर्का पहना के पेश किया गया, हम तो ये बिल नहीं चाहते। तो मुट्ठी भर औरतों को लेकर पूरे 10 करोड़ आवाम पर आप कोई चीज थोप नहीं सकते। गवर्नमेंट ने पहली चीज ये नहीं कहा कि कानून बनाए, इट वॉज अ माइनॉरिटी जजमेंट, 3 जजेस ने नहीं कहा, 2 जजेस ने सिर्फ ये कहा इफ द गवर्नमेंट वॉन्ट्स दे मे ब्रिंग अ बिल। सेकेंड चीज, सुप्रीम कोर्ट की 5 दिन जो बहस रही, कहीं पर भी इस ऑफेंस को क्रिमिनलाइज करना है ये नहीं कहा गया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के एडवोकेट से पूछा कि व्हाट इज योर सॉल्यूशन टू दिस इशू ऑफ मुस्लिम वुमेन, तो इसको सोशल रिफॉर्म के जरिए टैकल किया जा सकता है, समाज सुधार के जरिए ये डाइंग प्रैक्टिस जो खुद ब खुद खत्म हो जाएगी, तो इस पर बात खत्म हो गई। सो इट इज इशू ऑफ सोशल रिफॉर्म, इट्स अ टोटल इंटरनल।